तो हेलो दोस्तों, जब मैं एक्सकवेटर में हेल्परी करने के लिए गया था, हमने बहुत सारे दुख तकलीफ का सामना किया था, बहुत सारे ऑपरेटरों का गाली सुना था, तब जाकर मैं एक पक्का ऑपरेटर बनकर निकला हूँ। लेकिन अभी भी बहुत सारे हेल्पर भाई जो कि हेल्परी करने के लिए मशीन पे जाते हैं, लेकिन उनके साथ गाली दिया जाता है, उनके बाद मशीन चलाने के लिए नहीं देता है, तो वो हार मानकर दूसरे साइड भाग जाते हैं या वो मशीन पे कभी चाहरी नहीं करते हैं। तो मैं ऑपरेटर भाई से यही कहना चाहूँगा कि बहुत सारे भाई आते हैं आपके पास हेल्परी करने के लिए, आप वो पिछले दिन याद करें कि आपने किस हालातों से लड़कर ये मशीन को सीखा है। तो कोई भी भाई के साथ ऐसा होने नहीं दें, क्योंकि सारे भी भाई